ज्योतिष चर्चा 7 में एक से एक अच्छे विद्वान, हर विधा के गुहे विधाओं के एक से एक एक्सपर्ट्स आ रहे हैं। एक चीज, मेरा अपना सबमिशन हो सकता है मेरी बात से कोई सहमत नहीं हो, अगर अच्छा लगता है तो इस चीज को अडॉप्ट करें। देखिए, अगर किसी के पास कोई गुप्त सुप्त लुप्त ऐसी चीज है जिसका वो एक्सप्लॉयटेशन नहीं करना चाहता, ठीक भी है। देखिए, किसी को कोई धरोहर होती है, वो इसलिए नहीं करता कि फिर दोहन होने लगता है चीज़ों का। और ये सब चीज़ें किसी मीडिया के माध्यम से या किसी मंच के माध्यम से इनका प्रचारण प्रसारण नहीं किया जा सकता, क्योंकि वही कमर्शियली एक्सप्लॉयटेशन का डर लगता है, दोहन होने लगता है। देखिए, अगर किसी के पास कोई ऐसी चीज़ है तो चर्चा करें, आपस में परस्पर इंटरेक्शन हो एक दूसरे से। बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं, आए और अपने कमरा बंद किया, सो गए आराम से। ठीक है, थकान होती है, सब चीज़ें मैं जानता हूँ इन चीज़ों को, मगर बहुत सारे ऐसे लोग क्यूरियस माइंड के भी होते हैं जो सारी सारी रात चर्चा करते रहते हैं, थकते नहीं। और एक चीज़ जानता हूँ, जो सरस्वती पुत्र है उससे नींद और भूख, दो चीज तो पलायन हो जाती है उससे। अगर इन दो चीजों को नहीं मारा किसी ने तो फिर सरस्वती पुत्र कहाँ रहा वो। तो सरस्वती पुत्र तो वो है जो जिज्ञासु हो। देखिए, एस्ट्रोलॉजी की तो अब भरमार है, एक से एक आपको लोग मिलते रहेंगे, मगर गुहे विषय में केवल एस्ट्रोलॉजी, पॉमिस्ट्री, न्यूमोलॉजी, ये सब चीजें ही नहीं है। देखिए, पटवारी जी ने कितना अच्छा काम किया, तिल पे शोध करी इन्होंने। हमारे संजीव अग्रवाल जी हैं, वास्तु के ये भीष्म पितामह कहे जाते हैं। राजेश वशिष्ठ एक विचित्र प्रतिभा के धनी है ये। मैं इनके बारे में क्या कहूँ, बस ना कहूँ तो अच्छा, कहूँ तो अच्छा, मगर ये कुछ करते हैं। अगर इनके पास कुछ है, बहुत सारी चीज़ें बताते नहीं ये। इन्होंने एक अपना किसी से, कोई साधु संत से कोई मिला था इन्हें प्रसाद, इन्होंने एक अंक दिया था, नंबर दिया था, उसका मैंने छोटा सा वीडियो बनाया, बहुत वायरल हुआ, अच्छा चल रहा है वो भी मैं डाल देता हूँ यहाँ पे, उससे देख लीजिए। मेरा देने का उद्देश्य कभी ये नहीं, मैं किसी से ये नहीं कहूँगा कि मुझे लाइक करे, सब्सक्राइब करे, फॉरवर्ड करे। मैं हमेशा मना करता हूँ। मैंने देखिए जो भी वीडियोस दिए हैं उनको मैंने डिस्करेज किया है कि इसमें कोई मुझे लाइक सब्सक्राइब, इसलिए मैं नहीं दे रहा। मैं केवल इसलिए दे रहा हूँ कि जो जेन्युइन चीज़ें हैं, जो रियल चीज़ें हैं, वो कहीं ना कहीं, हम ये कहते हैं कि 1000, 2000, 5000, 10,000 इतनी मास गैदरिंग होती है, किसी एक का कहीं भला हो जाए, किसी एक का, 10, 20, 50, 100 की बात नहीं कह रहा, किसी एक का, और वो एक का भला ऐसा हो कि वो बात ट्रू हो 70, 80, 90% केसेस में, तब तो हम माने कि हाँ भाई, हमारी रिसर्च, हमारी शोध अच्छी है। मैं गोपाल राजू, एक चीज का मैं आपको देना चाहता हूं। देखिए, एक बहुत वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम चल रही है आज के ज़माने में, टिनाइटस, कान में आवाज़ आना, सीटी बोलना, घंटी बोलना, झिंगुर की आवाज़ आना, साई की आवाज़ आना, पंखा से चलना, इससे त्रस्त है। और मेडिकल साइंस में आकर जाते हैं तो हाथ खड़े कर दिए लोगों ने, केवल वो लोग साउंड थेरेपी को प्रेफरेंस देते हैं, इसका मेडिकेशन नहीं है। और या फिर योगा है, प्राणायाम है। तो अगर कोई सफरर है तो मेरे साथ बैठे, 10, 15, 20 मिनट बैठे। एक तो ये चीज़ मैं गाइड करूंगा। दूसरा, कोई अगर स्किन प्रॉब्लम से कोई आदमी सफरर है, उसको मैं गाइड करूंगा। मगर बार बार कह रहा हूं कि ये चीज़ कमर्शियली एक्सप्लॉयटेशन के लिए नहीं है, मैं प्रचार प्रसार के लिए नहीं कह रहा हूं। कोई अगर वास्तव में सफरर है तो वो आए, उसको रिलीफ दिखाई देगा विद इन अ वीक और सो। ज़्यादा नहीं मैं समय ले रहा, बता रहा आपको। और आइए, स्वागत है आपका, पुनः पुनः स्वागत है। पटवारी जी का सारा परिवार आपके स्वागत के लिए तत्पर है। ऑल द बेस्ट, हैव गुड डे, हैव स्वीट डे, हैव नाइस डे।